स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो गए। भाई सर भाई है ना, तो भाई खेत में थे और आप सभी ने पता भाई खेत में जो अपने में काम चल रहा परली साइड जो भाई ईंट हमारी आ चुकी है दोबारा आता है। और अब भाई अब की बार देखो काम भी अपना हो गया, नींव वगैरह भर दिया। अब ये ऊपर पहुंचाना है, ये तो पहुंचाने वाला छोटा ट्रैक्टर है। उस साइड अपना बुलडोजर खड़ा है जोंडियर घर पे, तो उसके साथ भाई इसके ऊपर चढ़ाओगे। ये बिल्डर है भाई, ज्यादा पावर लगवा दी फिर तो वो एक्सल तोड़ देगा क्योंकि पावर इंजन बहुत ज्यादा उसके। तो आराम तो जोर लगवाना पड़ेगा। टोचन भी आ चुका है, पहले उसको अंदर कर लूँ फिर इसको देखते हैं कहाँ तक लेगा उससे आगे फिर अपना उसके साथ टोचन करके निकाल दें। कर दिया भाई अपना हॉलैंड स्टार्ट। ले आई भाई हॉलैंड को अंदर। ये रही अपनी नीम। लो भाई आली अब देखते हैं इसका। यहाँ पर नीम बरुआ रखी और यहाँ तो देखते हैं क्या सीन रहा। ओहो कड़का तू, अरे मुंडी मारती आ गया। आज तेरे चल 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 लगा जोर। क्या कर रही है यू? हीट पड़ेगी टेढ़ा कर ले मना। हाँ टेढ़ा कर ले मना। हाँ ओवन टेढ़ा बीच में तो कर दो टेढ़ा महीना ऐड तो पैटे हो गए हो। डॉक्टर बाहर आ लिया लिगड़ के हीट पड़ी है। टोचन किसका है इसमें? काड़ी में आन दे। लो भाई टोचन हो लिया टाइट और देखते हैं अपना नजारा। हॉलैंड पावर मेरे वीरो। ओहो अरे यार इतनी आसानी से अगले टायर तो भाई हवा में चले। लो इसके बस नो ही चलेंगे। देखिए इतनी आसानी से। ओए कीड़ा ही खुल गया भाई। दे हट जाइए, देखने दे आ जान दे। चल ओहो चल चल। ना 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 करे भैया, मना करे भाई। ओहो बैठ जावे आड़ दे रेस दे। ओहो देखिए भाई। ओहो देख रहा भाई यार। ओहो मार गया भाई फिर। आन दे नु आन दे। ओहो देखिए कभी नीम में जावे। देखिए नीम में जावे कभी नू आवेगी। आंदे नीम में जाओगे भाई। हुई तो हो लिया टाइट मैटर। आराम से भाई। आंदे ओ देखिए भाई।
भाई। क्या करे मिस्त्री, क्या करे? लो भाई है पीछे खींचेगा आंदा नीनू के था पार करा था इसने। हाँ सीधा करा था के। अब भाई बुलडोजर से देखेंगे। लो भाई अब ट्राली के पीछे जोड़ेंगे बैक में। मसाला भी है भाई, देखते हैं क्या होगा। टायर आने नहीं भाई, घड़ी मुश्किल होगी। जोड़ते हैं भाई पीछे, देखो ये हो यू किसके ऊपर का होगा सारा खराब हो जाएगा। सर कुआ दे ना क्या होया भाई यू। मैं कहा भाई नीम में कूदा होगा ना। हाँ। रोक लिया हमने भी नीम में कूदा जाए ना। अगला पे नीम में है पार करा था भाई। अंगल वाला छोरा देखिए देखिए हमने तो गया है अंगल वाला का 35 का 35 लेकर आगे सरकार दीदी ना देख टीम का ड्राइवर है यू। नीम पार कर रहा था के यू के ना होता रहा वो सब तो ना होता लाइए को दाने की सोच रहे हो। ए आजा चले भाई अंधा भी नीम तो गोयल बैठा है पूरा तुम उनके कन ले जाओ भाई ना। यार चली गई यार, चले गई अपो बड़ा पीछे ट्रैक्टर भाग दे बड़ा तू देखा था भीतर नीम कितनी कर आई है। ट्रैक्टर देख रहा मैं कौन देखू था ये भाई इनो का रहा इनो खींच दे इसने मगर तो 2 हो जाएंगे इसके। इसमें क्या के नट है 10 के नट 26 के नट कौन है इसमें 10 के हैं 10 के नट है भाई। नुकसान तो नुकसान है, नुकसान करके मारा हमने के मिला ये 1.5 का 3.5 देने पड़ेंगे इसके। कड़ी बैठा है कुकुड़ बैठा कहीं दिन लेवल से 3.5 का हो जाएगा टूटते 3.5 का हो जाएगा। तुम भाई इंश्योरेंस कौन था मेरे का तोड़ था ये ट्रैक्टर जब मांगा लाओगा नहीं इस पांगा लगा पूरा सारा हेड पड़ लिया इसने कोई सा ट्रैक्टर हो नहीं क्यों जो झुंडी रो इसकी जगह जो सोचो वाला हैंड हो दूसरा ट्रैक्टर नु मंगलवा दे झटका मरवा दे सीट रह जाएगी और आदमी की हैंडल लगा जगह। देख किन वीडियो में कहीं ट्रालिया की सीधे में आ जा ये पहला भाई पीछे खींचना पड़ेगा उसके बाद फिर आगे खींचना पड़ेगा। धूप हो रही तड़की फिर मजा लेंगे तड़की फिर एक ट्राली आओगी सुबह सुबह इसमें थोड़ा मॉर्निंग में पानी छिड़क दो बड़ा छिड़का बटा कर देने में सिर्फ खाना पाइप गेल करके जाइए ये लिखा ही मैंने काम बढ़िया कसी कुसी जो खड़ा खोल दे रहा है जो कर खोल दे सारे ना। लो भाई दोबारा जोड़ दिया टोचन, अब के पीछे तक खींचेंगे। अरे यार गति बिल्कुल मजा नहीं आया। इतनी पावर क्यों है इसमें फिर। ओ ना भाई फिर देखा आड़ दे ओ आलिया भाई ओ ना अबगा रहने दे आ लिया भाई बुलडोजर अपना। लो भाई टोचन जो है जोड़ दिया है दोबारा पे। न्यूट्रल कर दिया भाई। यार पावर ही इतनी अपने हॉलैंड में। क्या था न्यूट्रल था ट्रैक्टर अपना नोटल था भाई। पावर कैसी है अपने में। एक नंबर की गति सुपर सुपर। मिस्त्री घबरा गया भाई, तसला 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 कर रहा है। देखिए आगे आने के लिए तैयार नहीं भाई। तो चल ले आऊं। काश की नुआ जी आसू यस ब्रो।
घर जाओगी ना तो लाख 2 लाख रुपया पता नहीं लगता यार। मोटा खर्च हो रहा है आजकल। मोटर भी लगेंगे इसमें। सिस्टम हैंग भी तो होगा। ये मान ले तू कम से कम 70-80 लाख रुपए काम तो लग जाए। हाँ ऊपर भी जा सके। ये तो मसला उम्र है, तू कमा रखा है। ये बस फीचर देखिए तू। फ्यूचर आर पार के होने वाले हैं। देखो नूंगा ईंट उतरना ही रही। जैसे कि इसमें चूर देवता क्या करना है, ट्री लगाने हैं, ट्री पेड़ लगाने हैं, पेड़। पेड़ जरूरी है भाई। पेड़ रहोगे तो हम रहोगे, पेड़ नहीं रहोगे तो हम नहीं रहेंगे। लो भाई थोड़ी ड्रिप मारेगा, सागर आया गाड़ी लेके, रील शूट कर रहा है लड़का। ये सोनू उसकी रील शूट कर रहे हैं यहाँ पे। ये देखो कपड़ा कैसे रखा है सोनू का। ये भाई ये घुमानी थोड़ी कमाई है। ये सही घूमगी। वाओ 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 वाओ। ये क्या कर दिया तुमने खेत में। वाओ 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 जस्ट लुकिंग। वाओ वाओ मिस्त्री। हाँ भाई सिस्टम हैंग कर दिया। ये मिस्त्री लगे हुए हैं अपने। ये अपना बुलडोजर खड़े हैं भाई। बुलडोजर मिस्त्री। ये यूपी वाला बुलडोजर है, समझ जयोगी बाबा वाला बुलडोजर है यू। हाँ बनी है। और दूसरी थार कौन घुमा इसके मारे खेत में आड़ नहीं कट जाएंगे उसके। ना या बनी है बाज वाली करा खड़ी ना। दूसरे के तो हम आड़ काट देंगे खेत में। बढ़िया तो नीम चल रही भाई बढ़िया। आ रहा दूसरे भाई की सागर की है। आरसी देव को लिया करता है। काम किसा चल रहा है मिस्त्री। आवाज नहीं आ रही, सो हो गए। कर भी दो ईंट खड़ भाई सामने सारी मेरी है। काम कर रहे हैं मिस्त्री 3 ट्राली दे नीचे खा गया, तो ऊपर भी नहीं आई। अभी तो पूरी भी नहीं हुई हैं अभी तो पूरी भी नहीं हुई 3 और खा जाएगा तो फिर 2 साल हो रहे हैं 3 ट्राली तो भैया 3 6 3 9,000 ईंट तो इसमें नीचे आ गई। ये देख लो 9,000 नहीं मिस्त्री बात। ये बताओ भाई ऊपर 17 फुट तक जाओगी। मानो ले पूरा आजा। लो भाई आज खेत में मानो पहली बार, दूसरी बार आई होगी। एक बार ने सूल देखा था ना। पहली बार फार्म हाउस पहली बार आई।